ये 2 HP का हेड है और 2 HP का स्पीड का मोटर है और टंकी जो है वो 50 लीटर की है। ये कलर के लिए चलता है स्पेशल। इसमें 2 HP का हेड और 2 HP का मोटर लगा हुआ है, एकदम फास्ट हवा बना के देगा आपको ये। छोटी टंकी में बड़ा हेड फिट किया हुआ है।